गाइज़ वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइज़ आज क्या इधर से हम ब्लॉग भी बहुत लेट से बना रहे हैं और ये लोग के डैडी भी चले गए हैं ड्यूटी। तो और थोड़ा हमको मन नहीं लग रहा है, यहाँ पे नहीं इनका अब है ड्यूटी, अब दूसरा जगह चले गए हैं। तो थोड़ा सा हम लोग को मन नहीं लग रहा है और कल ही गए हैं, कल ही मॉर्निंग में गए हैं और आज दूसरा दिन है और अभी आएंगे नहीं, 10 दिन के बाद आएंगे। 10 दिन में छुट्टी फिर मिलेगा तब जाके आएंगे। तो और ये लोग का बुक का कल से ये लोग का स्कूल भी खुल रहा है, तो बुक में सारा कवर लगा रहा है बड़ा वाला बाबू। और अभी तो वो अपना बुक में लगाया भी नहीं है, देख सकते हैं छोटा वाला बाबू के बुक में लगा रहा है, दिखाते हैं, देख सकते हैं ये लगा रहा है, इतना में लगाया है और बुक में भी लग गया है। तो कॉपी है ना, कॉपी है इसका है 20-25 कॉपी है, 18 तो लगता था हमें लग गया था, बचा हुआ है। और एक देखिए ख़त्म हो गया है, दूसरा बंडल खुल गया है और अब इतना इसमें लगेगा। उसके बाद फिर इसका 2 बुक लाना है, जीके और कौन सा संस्कृत। डायरी तो स्कूल में मिलेगा, तो कल फिर ये लोग का स्कूल भी जाना होगा क्योंकि कल ही शायद एनुअल चार्ज क्या सब करेगा, तो कल जाना पड़ेगा, तब जाके इसको नाम फिर अथी पे रजिस्टर पे चढ़ेगा। वो तो है नहीं, अभी आएंगे नहीं तो मम्मी को जाना पड़ेगा। और मेरा तो खैर तबीयत भी ठीक नहीं लग रहा है, कल देखते हैं ये लोग जाता है, उसके बाद फिर लंच के टाइम में हम जाएंगे, उसके बाद बात करेंगे। ये तो कर हम कल जेबे नहीं करेंगे, काहे नहीं जाएगा तो नहीं ज़रूरत है। तुमको आने जाने से क्या मतलब, तुमको अपना प्राइस तो देख सकते हैं सबको मन नहीं है, पता नहीं कब से लोग स्कूल जाएगा। ये तो कल इस सबका दोस्त, इसका तो दोस्त जाएगा, कॉल किया है, तो इसको तो जाने का पूरा मन है, तो ये अपना जाएगा और आएगा, जाएंगे फिर इसको ले आएंगे। क्यों नहीं, तो वंश नहीं ना है। तो गैस जाते हम भी नहाने, बहुत ज़्यादा लेट भी हो गया। खाना भी आज सिंपल खाना बनाया, खिचड़ी, दाल भात और खिचड़ी, सॉरी चोखा। जा रहे हम नहाने के लिए। हे गाइस शाम का टाइम है, इतना ज़्यादा मतलब यहाँ पे, हे गाइस यहाँ पे इतना ज़्यादा दिन भर शोर हो रहा है, पूछिए मत। यहाँ पे ढलाई हो रहा है घर के सामने ही, और आवाज़ इतना आ रहा है जो माथा में दर्द हो गया। पूरा पैक करके घर को रखे हुए हैं, फिर भी आवाज़ घर में आ रही है, पढ़ाई भी डिस्टर्ब हो रहा है। क्यों गलत होगा? और ये अपना नाम लिख रहा है सारा बुक कॉपी में, कल से स्कूल है इसीलिए सब नाम लिख रहा है नाम। इसको कल जाना है तो उसको नहीं जाना है। ढलाई का आवाज़ आप लोग को सुनाई दे ही रहा होगा। देखिए गेट खोले हैं और जा रहा है दिखाने के। देख सकते हैं मेरा न्यू बुक, जिसमें ये सब तो कॉपी है, इसमें भी नाम लिखूंगा, बाकी बुक सब में नाम लिख लिया हूँ। और उधर जो बुक है वो बदलाया है, तो वो फिर एक दुकान से लेने जाएगी। फिर ये सब एक्स्ट्रा कॉपी है और ये सब बुक है। और भैया अपना बुक इसे अभी नहीं उसमें कवर लगाएगा, क्योंकि वो अपना दोस्त को बुलाएगा, चेक करवाएगा बुक की कोई चेंज तो नहीं हुआ। तो हे गाइस ये तो अभी तक बुक में ही लगा हुआ है, इसका तो कोई काम है नहीं। तो गाइस आप जा रहे हैं, थोड़ा सा खाना वाना बनाएंगे, सब्जी थोड़ा सा फ्राई करेंगे, आलू रखा हुआ है उबाल के, और हम भी कुछ नहीं खाए हैं, हम भी ज़्यादा थोड़ा सा गर्म करेंगे खाना और खाएंगे। तो गाइस अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कल फिर मिलते हैं न्यू ब्लॉग में। बाय बाय।